मादिया लैपटॉप बनाती हुई है, रिपिंग अपार्ट पूरा उसको डिटैच कर रही है मादिया सारा कुछ। बस मादिया वो निकालो, CD रोम निकालो आप। हाँ चलो ठीक है, अब ढक्कन खोलेंगे हम लोग। राइट, रुको, उतना स्क्रैच नहीं मारना है। ओपनिंग देखो कहाँ से खुल रहा है। इजी इजी पूरा हट गया। ये है भाई HP पैनल और हमें इसमें SSD चेंज करना है। मादिया हार्ड ड्राइव चेंज करेंगे। कहाँ है? एक ये है हार्ड ड्राइव, ठीक है, 4 GB रैम लगा हुआ है। ये हार्ड ड्राइव है जो मादिया चेंज करेगी। और हमारे पास जो SSD है ये वाली मादिया SSD निकालो। मादिया डीअसेंबली करते हुए एक मिनट, हार्ड डिस्क हाथ में लो मादिया, वहाँ से नहीं खींचना, वहाँ से। गुड, हार्ड डिस्क निकाल लिया। अब इसका चारों पैनल खोलो, चारों पैनल चारों तरफ से स्क्रूज खोलो। हाँ उसमें वो वाला टाइट होगा। मादिया शक्ल दिखाओ बेटा। मादिया ये काम करते हैं कि इस तरह की कोई ये अच्छा नहीं लगता हार्डवेयर करना। अच्छा लगता है। कंप्यूटर सही से टाइट करो। एकदम सही से है।